दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं स्नैप वीडियो कैसे बनाएं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और घंटे के निशान को भी दबाना ना भूलें ताकि आप हर लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। हमने स्नैप वीडियो अपनी खोल ली। यहाँ देखिए वीडियो जा रहे हैं। यहाँ हमें प्लस पे क्लिक करनी है। प्लस पे क्लिक करके हमें यहाँ करना है क्लिक। देखिए हम बता रहे हैं। यहाँ हम क्लिक कर देंगे। अभी आसानी से आ जाएगी। देखिए आ गया। अब यहाँ हमें वीडियो शूट करने के लिए यहाँ क्लिक करनी होगी। यहाँ पीले वाले बटन पे और हम इमोजी चाहे तो लगा सकते हैं इससे मैजिक। और यहाँ से हम गाना अपने फ़ोटो से बना सकते हैं। यहाँ से गाना सॉन्ग ब्यूटी बढ़ा सकते हैं। देखिए ब्यूटी में बढ़ा के दिखाते हैं। स्पीड टाइम यहाँ से कैमरे को फ्लिप कर सकते हैं। ये फ्लैश लाइट फ्लैश फ्लिप टाइम स्पीड ब्यूटी। मैं सभी के बारे में आपको एक से एक बार भी बताऊंगा। आप ब्यूटी पे देख सकते हैं फिल्टर और ब्यूटी, दो ऑप्शन है फिल्टर का और ब्यूटी का। अगर आप फिल्टर लगाना चाहते हैं तो फिल्टर पे क्लिक करें और ब्यूटी लगाना चाहते हैं तो ब्यूटी पे ब्यूटी फिल्टर। देखिए इसे हम कुछ भी कर सकते हैं, मतलब कुछ भी अपने फेस को दे सकते हैं। और देखिए ये स्पीड, अब ब्यूटी के बाद स्पीड है हमारा अगला। तो स्पीड देखिए नॉर्मल, फास्ट, स्लोमो, एपिक, टर्बो। यहाँ पे 4 ऑप्शन है तो आप